So this is sixth lecture of the chapter Basic Concept of Chemistry for class 11. So in last video we have discussed some law of basic chemistry. So here I am going to start an important topic, that is solution. Basically solution is the mixture of two or more components. Okay, solution is the mixture of two or more component. Okay, mixture means there is no chemical reactions amongst component. This is very important point. And but here we'll discuss only for binary solution. Binary solution means having only two component. So in solution we'll consider here only two component. One is solute, other is solvent. Solute and solvent. Okay, so remember, sometimes it is very difficult to find which is solute, which is solvent. Generally, the amount of solute is small and the amount of solvent is large. Okay, solvent, the larger component, larger component, and the smaller component is called solute. The smaller component are called solute and the larger component is called what? Solvent. Okay, solvent in general. And remember, there will no chemical reactions between solute and what? Solvent. Okay, so regarding solution, we have to discuss about concentration terms. Concentration terms matlab na, solution ka jo working principle hai, that is depend on mainly solute. Okay, solute वर्किंग प्रिंसिपल है वो सोल्यूट का ऊपर मेले डिपेंड करता है. जैसे हम लोग मेडिसिन में भी, जैसे पावर होता है ना 500 mg, 200 mg, सो मोर द पावर मोर विल बी द अमाउंट ऑफ व्हाट? सोल्यूट, जो वर्क करता है मेनली, जो वर्किंग अमाउंट, जो वर्किंग सब्सटेंस है वो मेनली क्या होता है? सोल्यूट होता है. तो कॉन्सेंट्रेशन विल डिसाइड द कंपेयर कॉन्सेंट्रेशन विल गिव द कंपेरिजन बिटवीन amount of solute to the solution or to the solvent. Okay, so these are the concentration terms are used to measure the amount of the comparison between solute and what? Solvent. The number one is weight by weight percentage or mass by mass percentage, volume by volume percentage. Third one is weight by volume percentage. Fourth is mole fraction. Fifth is molarity. Sixth is molality. एक दो टर्म्स और है, यू विल गेट इन क्लास 12 इन सॉल्यूशन सेक्टर. द फर्स्ट कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज वेट बाय वेट और मास बाय मास परसेंटेज. द फॉर्मूला इज मास ऑफ सॉल्यूट डिवाइड बाय मास ऑफ सॉल्यूशन. रिमेंबर मास ऑफ सॉल्यूशन हियर, सॉल्यूशन मींस सॉल्यूट प्लस व्हाट? सॉल्वेंट इनटू 100. ओके, फॉर एग्जांपल अ सॉल्यूशन ऑफ सोडियम क्लोराइड इन वाटर इज 5% वेट बाय वेट. 5% weight by weight. It means 5 gram sodium chloride, 5 gram NaCl present in what? 100 gram what solution. How 100 gram aqueous solution, you can say 5 gram sodium chloride present in 100 gram aqueous solution. 100 gram aqueous solution. Okay. So, let me solve one numerical question. So I am going to solve two questions. The number one is 10 gram sucrose. Sucrose means sugar is dissolved in 100 gram water. Find weight by weight percentage or mass by mass percentage. So weight by weight percentage will be equal to what is here? See, first of all we have to find the amount of solute. So here water, the amount of water is 100 gram, it means it is solvent, and the amount of sucrose is 10 gram, means 10 gram will be the solute. Jiska amount kam hota hai, wo solute hota hai. So you have a 10 gram jo hai, wo aapka solute hoga. The solute ka mass kitna hai? 10 divided by solution ka mass kitna hai? Dekho, ye aapka solvent ka mass hai, 100 gram. So pura solution ka mass kitna hoga aapka? 110. 100 प्लस 10 करना पड़ेगा इनटू 100,
इसको सॉल्व करो आपको मिलेगा 9.09 अप्रोक्सीमेटली परसेंट। इसका मतलब इस सॉल्यूशन का वेट बाय वेट परसेंटेज मास कितना है 9.09%। क्वेश्चन नंबर 2, 10 ग्राम ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड इज प्रेजेंट इन 100 ml ऑफ सॉल्यूशन। ओके, 10 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड कहां पे है, 100 ml सॉल्यूशन में है। फाइंड W/W परसेंटेज इफ डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इज 1.2 ग्राम पर ml। डेंसिटी मतलब क्या होता है, डेंसिटी मास पर वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम यहाँ पे मिलीलीटर में दिया है, ग्राम पर मिलीलीटर। ओके, देखो अभी यहाँ पे सोल्यूट कौन है, सोल्यूट है सोडियम हाइड्रोक्साइड, उसका मास है 10 ग्राम, ठीक है, बट सोल्यूशन का मास नहीं है। बट सोल्यूशन का क्या दिया हुआ है, सोल्यूशन का वॉल्यूम दिया हुआ है कितना है 100 ml। सोल्यूशन का वॉल्यूम दिया हुआ है, सोल्यूशन का डेंसिटी दिया हुआ है। So, हम लोगों को पता है डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, मास पर वॉल्यूम। सो मास कितना होगा, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। तो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होगा, कोई इनडायरेक्ट क्वेश्चन होगा, डेंसिटी दिया रहेगा, वॉल्यूम दिया रहेगा, बट ना आपको मास चाहिए यहाँ पे। तो डेंसिटी कितना दिया हुआ है 1.2, वॉल्यूम कितना है 100। तो सोल्यूशन का मास कितना होगा, सोल्यूशन का मास नॉट सॉल्वेंट, सोल्यूशन का मास होगा 120 ग्राम। सो अभी आराम से निकल जाएगा वेट बाय वेट परसेंटेज 10 डिवाइड बाय 120 इनटू 100। ये जो 190 मास मिल चुका है सॉल्यूशन का वो है। ओके, सो सो 0 0 कैंसिल, सो इट विल बी 100 डिवाइड बाय 12। सो कितना होगा 8.03 के आसपास आएगा अप्रोक्सीमेटली। ओके, सो इस टाइप का जो सेकंड क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन एंट्रेंस पे भी आता है, बोर्ड में तो आता ही है, एंट्रेंस में भी आता है। और एक बात याद रखना, ये जो सेम कॉन्सेप्ट आपको क्लास 12 में पढ़ना होगा इन द सॉल्यूशन चैप्टर। यहाँ पे हो सकता है बुक में इतना डिटेल्स नहीं दिया है आपके एलिमेंट बुक में, बट मैं डिटेल्स पढ़ा दे रहा हूँ कि जब आप 12 क्लास में जाओगे तब भी आपको थोड़ा इजी हो जाए सब कुछ। सो नेक्स्ट कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स इज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज, इट मीन्स वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट डिवाइड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100। प्रीवियस केस में क्या था, मास ऑफ सॉल्यूट डिवाइड बाय टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100, दोनों मास में था, मतलब ग्राम में मेजर करना था। ओके, यहाँ पे क्या होगा आपको, सॉल्यूट जो है उसका मास डिवाइड बाय सॉल्यूशन का, सॉरी सॉल्यूट जो है उसका वॉल्यूम डिवाइड बाय टोटल वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन इनटू व्हाट 100। मतलब क्या है, देखो मतलब सॉल्यूशन का कंपैरिजन में सॉल्यूट कितना है, मीनिंग सेम ही है, सब जितना भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म यूज करेंगे वहां पे सॉल्यूट कितना है कंपेयर टू सॉल्यूशन। ओके, तो HCl एक्वस सॉल्यूशन इज 7% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, इसका मतलब है 7 मिलीलीटर, मिलीलीटर क्या है हाइड्रोक्लोरिक एसिड है इन 100 ml सॉल्यूशन, एक्वस सॉल्यूशन 7 मिलीलीटर हाइड्रोक्लोरिक है किसमें, 100 ml सॉल्यूशन में। सो एक न्यूमेरिकल करते, 10 ml हाइड्रोक्लोरिक एसिड डिजॉल्व इन 90 ml वाटर, यहाँ पे वाटर सॉल्वेंट है नॉट सॉल्यूशन। सो फाइंड द वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज, तो कितना होगा, यहाँ पे सोल्यूट कौन है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, तो 10 ml में दिया हुआ। सो सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना होगा 100, क्यों 100 होगा, 90 + 10 कितना हो जाएगा 100 इंटू क्या होगा 10, सॉरी इंटू 100। कंफ्यूजन यहाँ पे देख लेना, यहाँ पे अगर 90 ml सोल्यूशन दिया होता तो यह 90 होता, सोल्यूशन का वॉल्यूम डायरेक्ट दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे सॉल्यूशन का वॉल्यूम नहीं दिया, सॉल्वेंट का वॉल्यूम दिया, तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट प्लस वॉल्यूम ऑफ हर सॉल्वेंट। सो 100 100 कैंसिल गिव्स 10%, तो कितना आंसर होगा 10%। हाँ, और एक बात है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है,
जैसे मान लेते हैं कि जो वेट बाय वेट परसेंटेज है ना, वेट बाय वेट परसेंटेज दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मास जो होता है ना, दोनों मास में मेजर हुआ है, सोल्यूट एज वेल एज सोलवेंट, है दोनों बार सोल्यूशन, मास इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर होता है। अब टेम्परेचर बढ़ाओ मास में कोई चेंजेस नहीं आएगा, बट जो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज है ना, वो टेम्परेचर डिपेंडेंट होगा, क्योंकि वॉल्यूम डिपेंडेंट व्हाट, वॉल्यूम ऑफ एनी सब्सटेंस डिपेंड ऑन टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा। सो और डिपेंड होगा सोल्यूट कितना डिपेंडेंट है, सॉल्वेंट कितना डिपेंडेंट है टेम्परेचर के ऊपर। सब बॉडी आपका टेम्परेचर डिपेंडेंट का अलग अलग पैरामीटर्स होता है, जैसे गैस बहुत ज़्यादा डिपेंड होता है टेम्परेचर से। ओके, बेसिक थोड़ा बहुत तो है, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। सो द थर्ड कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज, मीन्स मास ऑफ सोल्यूट डिवाइड बाय वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन इंटू 100, मीन्स सोल्यूट का मास मेजर करना है सॉल्यूशन का वॉल्यूम इनटू 100। फॉर एग्जांपल ए सुगर सॉल्यूशन ऑफ 3% वेट बाय वॉल्यूम, इसका मतलब है कि 3 ग्राम सुगर, 3 ग्राम सुगर प्रेजेंट इन 100 मिलीलीटर सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का जो वॉल्यूम है वो मिलीलीटर में है, और सुगर का या सॉल्यूट जो है ना वो सुगर है यहाँ पे, उसका मेजरमेंट कहाँ पे हुआ है, किसमें हुआ है, ग्राम में हुआ है। ओके, सो क्वेश्चन है, सुगर सॉल्यूशन इज 10% वेट बाय वॉल्यूम, फाइंड वेट बाय वेट परसेंटेज इफ डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इज 1.25 ग्राम पर मिलीलीटर। हम लोग अभी देखो ये जो दिया हुआ है, इसका मीनिंग है कि 10 ग्राम सुगर प्रेजेंट इन 100 मिलीलीटर सॉल्यूशन, इसका मतलब है हम लोगों को सॉल्यूट का जो मास में दिया हुआ है, सॉल्यूट ऑलरेडी ग्राम में दिया हुआ है, तो सॉल्यूट का वेट हम लोग को मालूम है, बट ना सॉल्वेंट का वेट, सॉल्वेंट का मास नहीं दिया हुआ है, सॉल्वेंट का मास का जगह क्या दिया हुआ है, सॉल्वेंट नहीं सॉरी सॉल्यूशन का मास नहीं दिया हुआ है, बट सॉल्यूशन का वॉल्यूम दिया हुआ है और डेंसिटी दिया हुआ है। तो हम लोग को पता है अभी रो इज इक्वल टू डेंसिटी इज इक्वल टू मास पर वॉल्यूम, सो मास इज इक्वल टू क्या होगा, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम होगा। डेंसिटी कितना है, डेंसिटी है आपका 1.25 इनटू वॉल्यूम कितना है 100, सो कितना हो जाएगा 125 मिलीलीटर, सॉरी ग्राम मास है, सो कितना होगा वेट बाय वेट परसेंटेज, 10 सॉल्यूट का मास 10 ग्राम है, सॉल्यूशन का मास कितना है 125 ग्राम, ये भी ग्राम है, इनटू 100, सो इट इज ऑल अबाउट 1000 डिवाइड बाय 125, सो दिस इज ऑल अबाउट 8%। ये इस टाइप का क्वेश्चन लेकिन इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का एंट्रेंस पे भी आता है आपको, 12 का बोर्ड में भी आपको सॉल्यूशन में सॉल्यूशन चैप्टर से क्वेश्चन मिल जाएगा। सो दो क्वेश्चन दे रहा हूँ होमवर्क के लिए, सॉल्व करके भेजो। क्वेश्चन नंबर 1 है सुगर सॉल्यूशन इज 10% वेट बाय वेट परसेंटेज, फाइंड वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज इफ डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इज 1.2 ग्राम पर मिलीलीटर। सिमिलर क्वेश्चन सॉल्व कर दिया था, ये इजी है, ये सेकंड वाला थोड़ा टफ है। सॉल्यूशन ऑफ नाइट्रिक एसिड इज 5% वेट बाय वेट, फाइंड द मास ऑफ नाइट्रिक एसिड प्रेजेंट इन 100 ml ऑफ सॉल्यूशन, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इज 1.4 ग्राम पर मिलीलीटर। देखो हर एक क्वेश्चन को समझ कर सॉल्व करना, ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि सोल्यूट और एक सॉल्वेंट, सोल्यूट प्लस सॉल्वेंट इज द सॉल्यूशन, क्या दिया हुआ है कैसे है? मतलब समझ के करना है। कभी कभी आपको सॉल्वेंट का मास दिया हुआ है तब आपको सॉल्यूट को ऐड करके सॉल्यूशन का मास लेना है, कभी कभी डायरेक्टली सॉल्यूशन का मास दिया हुआ है, बट डेंसिटी से जो भी मिलता है वो सॉल्यूशन का ही है, सॉल्यूशन का मास या तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम, कभी आपको वॉल्यूम चाहिए होगा आपको डेंसिटी और मास दिया रहेगा, ठीक है।
सो प्रैक्टिस करो, इजी नहीं है, टफ भी नहीं है, समझने से टफ नहीं है, याद करने जाओगे तो बहुत टफ है, कंटेंट बहुत ज़्यादा है। अभी कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स का मैंने तीन टॉपिक पढ़ा दिया, मतलब तीन पैरामीटर पढ़ा दिया, वेट बाय वेट परसेंटेज, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज, और लोगों का कोरिलेशन भी बता दिया, कभी कभी ये दिया रहेगा, ये निकालना है। अभी तीन टर्म्स और है, मोल फ्रैक्शन, मोलारिटी एंड मोलरिटी, ठीक है। सो वीडियो थोड़ा बड़ा होने से अपलोड करने में डिफिकल्ट होता है, मैं अभी और एक वीडियो आज अपलोड करूंगा इस तीनों टर्म्स को बताने का, फिर हम लोग फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, विल स्टार्ट टुमारो सेकेंड चैप्टर। मैं थोड़ा अभी थोड़ा सा कोशिश करूंगा फास्ट जाने के लिए, ओके। मोटा मोटी 11 का मोटा मोटी काफ़ी एडमिशन हो गया, सो आई विल गो अकॉर्डिंग टू सिलेबस एंड कब स्कूल टाइम, अभी सिचुएशन क्या होगा नोबडी नो। सो ये क्रिटिकल टाइम है, क्रूशियल टाइम है, इसमें जो टाइम देगा वही सक्सेस होगा, उनको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा, ओके। नेगेटिव नहीं हो गया अभी, और एक बात है, प्रैक्टिस करने से वह क्वेश्चन सॉल्व करने से वह कॉन्सेप्ट को क्लियर होने से माइंड भी सही रहता है। सो बिल्कुल टाइम बर्बाद नहीं करके, हाँ कंसिस्टेंटली रोज, मतलब जो भी क्लास मिलता है तुरंत सॉल्व करके आप भेजो, ठीक है। सो क्लास 12 का भी कोई कोई स्टूडेंट, मैक्सिमम स्टूडेंट तुरंत सॉल्व करके भेजता है, आई ऑल्सो फील हैप्पी। सो स्पेशली देवाशीष, वेरी गुड, उनका जैसे मेहनत करने से तो प्रॉब्लम ही नहीं होता है, दोनों साइड से मेहनत होना है, सिर्फ मैं हम लोग मेहनत करने से नहीं होगा, यू हैव टू ऑल्सो अप्लाई द गिव द एफर्ट, एफर्ट मेन है, क्वालिटी टाइम देना है, ओके फाइन।